सो हे गाइस, मुझे अपना पार्सल रिसीव हुआ है मिंत्रा की तरफ से। और उप्स, मैंने इसको गिरा दिया। जो भी है जैसे भी है देख लीजिए, मुझे इसके लिए तालियां मिलनी चाहिए। और ये है इसकी पैकेजिंग। मुझे ये 8/24 में रिसीव हुआ है, विच इज़ 75% ऑफ था मिंत्रा पर। गोल्डन शिमरी, और ये पार्टी वेयर ऑफिशियल आप किसी के लिए भी यूज़ कर सकते हो। आई होप यू लाइक दिस। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब।